हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना साइंटिफिक विजन यूट्यूब हिंदी चैनल। मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं i5 पीसी बिल्ड करने के बारे में। जैसे कि पिछली वीडियो आप लोगों ने देखा होगा जिसके अंदर हम लोगों ने बात किया था i3 पीसी बिल्ड करने के बारे में। उसके अंदर विधिवत बताया गया है कि कौन से सीपीयू के साथ में कौन सा मदरबोर्ड लगेगा। तो आज के इस वीडियो में भी लगभग उसी वीडियो से मैच करता हुआ काफी सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। हम उससे और इसके अंदर क्या हम अपग्रेड किए हुए हैं और क्या सारी चीजें उसकी वाली ही हैं, यानी कि अगर पुराना वर्जन आपका कोई पीसी है तो आप कैसे उसको अपग्रेड करेंगे, वो सारी बातें हम इस वीडियो के बारे में जानेंगे। अगर आपके पास i3 है तो आप उसको i5 बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, वो सारी चीजें इस वीडियो में आपको पता लगने वाली है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा और उसके बाद जो है आप प्रॉपर तरीके से आप अपने पीसी को जो है अपग्रेड कर पाएंगे नए वर्जन के साथ में। और दोस्तों, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो बहुत सारे पॉइंट्स आपको वो वीडियो देखने के बाद क्लियर हो जाएगा। तो आप जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए हम आगे बात करते हैं कि इसके अंदर क्या ऐसा हम करेंगे ताकि अगर हमारे पास कोई पुराना पीसी है, i3 है, तो हम उसको i5 बनाने के लिए हमको क्या करना होगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर हमने प्राइसेस भी दिया हुआ है जनरेशन वाइज। तो जैसा कि मैं बताना चाहूंगा कि यहां पर हमने i5 को कॉमन रखा हुआ है और हमने वेरिएशन जो करा हुआ है वो जनरेशन का वेरिएशन किया हुआ है, यानी कि सेकेंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन, फोर्थ जनरेशन, सिक्स्थ एंड सेवेंथ एंड एट्थ। ये जनरेशन वाइज हम बात करेंगे कि प्राइस में क्या डिफरेंसेस आ रहे हैं और कौन सा सही होगा। तो आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर सीपीयू i5 2400, तो ये सेकेंड जनरेशन का i5 है जिसका प्राइसेस आपको पड़ेगा 17,800 रुपए अमेजोन पर आज के डेट में रेट है ये। और मदरबोर्ड जो हमने बेसिक लिया हुआ है गीगाबाइट का H61 अगर आपने मदरबोर्ड लगाया हुआ है, यानी कि अगर आपके पास कोई पीसी सेकेंड जनरेशन i3 सेकेंड जनरेशन या फिर थर्ड जनरेशन है तो उसके अंदर जो मदरबोर्ड लगा हुआ है वो H61 सीरीज का होगा और उसके अंदर जो सीपीयू का सॉकेट होगा वो LGA 1155 होगा। तो अगर आपका पीसी i3 है और सेकेंड जनरेशन या थर्ड जनरेशन है और आप अगर उसे अपग्रेड करना चाहते हैं i5 के अंदर, तो यहां पर आपको कुछ भी नहीं करना होगा, सब कुछ वही लगने वाला है। क्योंकि आप यहां पर देख सकते हैं मदरबोर्ड सेकेंड जनरेशन एंड थर्ड जनरेशन के लिए बिल्कुल सेम होगा, यानी कि i3 में भी बिल्कुल सेम लगेगा मदरबोर्ड, i5 में भी बिल्कुल सेम लगा हुआ है। तो आपको सिर्फ सीपीयू चेंज करना है। सेकेंड जनरेशन का अगर आप परचेस कर रहे हैं तो 17,800 रुपए आपको खर्च करना है, आपका टोटल पीसी वही होगा और यानी कि आपका i3 सेकेंड जनरेशन या थर्ड जनरेशन आपका बन जाएगा i5। जनरेशन आप चेंज यहां नहीं कर पाएंगे। अगर सेकेंड जनरेशन है तो आप थर्ड जनरेशन का i5 ले सकते हैं, i7 ले सकते हैं, लेकिन जनरेशन अगर सेकेंड है तो आपको थर्ड जनरेशन तक जा सकते हैं, थर्ड जनरेशन है आप तो थर्ड जनरेशन में ही रहेंगे, या फिर सेकेंड जनरेशन का आप i5 परचेस कर सकते हैं सीपीयू ओनली। और बाकी सारी चीजें आपकी वही रहेंगी, रैम भी DDR3 आपकी वही लगने वाली है। तो ये प्राइसेस आप देख सकते हैं, बाकी सारे के सारे प्राइसेस आप i3 में भी देखे हैं वो सेम है बिल्कुल भी, यानी कि मदरबोर्ड 4300 और रैम जो है 2650 रुपए, हार्ड डिस्क जो है 1 TB ही मैंने बेसिक लिया हुआ है। यहां पर भी 1 TB ब्लू वाली WD की हार्ड डिस्क हमने बिल्कुल बेसिक लिया हुआ है, जो ये सारे मॉडल्स में हम लोग इसी को रखेंगे। बाकी डिस्क्रिप्शन में मैंने थोड़ा अप एंड डाउन हाई लो क्वालिटी के सारे मैंने लिंक दे रखा है, आप अपने बजट के हिसाब से सेलेक्ट कर पाएंगे। और कैबिनेट, यहां पर मैं एक चीज और बताना चाहूंगा जो कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया हुआ है कि यहां से सीपीयू, मदरबोर्ड, रैम एंड हार्ड डिस्क, ये चीजें जो है यानी कि 4 जो स्पेयर है, 4 कंपोनेंट्स है, ये जो चीजें हैं आप ऑनलाइन ले सकते हैं। बिल्कुल आपको जो है प्रॉपर तरीके से किसी भी प्रकार का कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। लेकिन यहां पर कैबिनेट, कीबोर्ड और माउस, ये 3 चीजें जो है आप ऑफलाइन अपने लोकल मार्केट से परचेस करेंगे, क्योंकि ये जो चीजें होती हैं ये टूट फूट का मामला होता है, इसके अंदर ये ऑनलाइन कॉस्टिंग ज्यादा बैठती है। इसीलिए ये कैबिनेट जो है आपको इजिली सस्ती मार्केट में मिल सकती है। आप जहां पर भी है वहां के आसपास के बड़े मार्केट में कोई ना कोई जो है आज के रेट में कंप्यूटर स्पेयर पार्ट्स की दुकान होती है हर जगह, तो आप वहां से कैबिनेट परचेस कर सकते हैं और आप इसको बिल्ड कर सकते हैं। तो यहां से आप जो है ऑनलाइन ये 4 चीजें मंगवा लें और बाकी 3 चीजें जो है आप ऑफलाइन ले लें। लेकिन ये जो ब्लू घेरे के अंदर है, ये मैंने इसलिए इसको रखा हुआ है कि यहां पर सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, ये सभी जनरेशन के अंदर ये बिल्कुल कॉमन रखने वाला हूं। चेंज जो होगा मदरबोर्ड, रैम चेंज हो सकता है और सीपीयू चेंज होना ही होना है। तो यहां पर अगर i5
सेकेंड जनरेशन अगर आप नया बिल्ड करते हैं तो आपका सीपीयू जो पड़ेगा 29,650 रुपए का पड़ेगा, i5 सेकेंड जनरेशन। नेक्स्ट हम बात करते हैं i5 थर्ड जनरेशन। तो आप यहां पर देख सकते हैं थर्ड जनरेशन, क्योंकि सेकेंड जनरेशन और थर्ड जनरेशन का मदरबोर्ड सेम था, रैम सेम था, बाकी सारी चीजें बिल्कुल सेम थी। यहां पर हमने जो है सीपीयू को चेंज किया, यानी प्रोसेसर को चेंज किया। तो i3 थर्ड जनरेशन अगर आप प्रोसेसर लेते हैं तो आज के डेट में जो है अमेजोन पर इसका प्राइस चल रहा है 22,000। तो मैं आपको यहां पर एक बात और बताना चाहूंगा कि अभी जो है फरवरी 2018 में वीडियो बन रही है, हो सकता है आप 2-4 महीने 6 महीने साल भर बाद ये वीडियो देख रहे हो, तो ये रेट का वेरिएशन हो सकता है, क्योंकि ये स्टॉक के ऊपर डिपेंड करता है, अमेजोन के स्टॉक के ऊपर डिपेंड करता है, रेट का वेरिएशन हो सकता है। लेकिन आप लिंक से जब जाएंगे तो वहां पर एक्चुअल रेट मिलेगा। तो ये तो चूंकि अभी आज का ये प्राइस है और उसके हिसाब से हम बात कर रहे हैं। तो अगर i5 थर्ड जनरेशन, यानी कि अगर आपका i3 सेकेंड जनरेशन भी है तो आप i5 थर्ड जनरेशन का आप सीपीयू उसके अंदर अपग्रेड कर सकते हैं। बाकी सारी चीजें आपकी बिल्कुल सेम रहने वाली है, यानी कि उसके अंदर मदरबोर्ड आपका वही H61 होगा, तो रैम DDR3 होगा, चूंकि होना ही होना है क्योंकि आपका i3 है सेकेंड या थर्ड जनरेशन है। तो इस तरीके से आप अपग्रेड कर पाएंगे। लेकिन अगर न्यू पीसी बिल्ड कराते हैं तो i5 थर्ड जनरेशन आपका पड़ेगा 33,850 रुपए का। और उससे आगे हम बात करते हैं i5 फोर्थ जनरेशन के बारे में। तो यहां पर आपका मदरबोर्ड भी चेंज होगा, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो i3 के अंदर भी बताया था कि यहां पर जनरेशन फोर्थ जनरेशन के अंदर आपका थर्ड जनरेशन का सीपीयू फोर्थ जनरेशन में नहीं लग सकता, सेकंड जनरेशन का सीपीयू आपका फोर्थ जनरेशन में नहीं लग सकता, क्योंकि यहां पर जो सॉकेट का वेरिएशन आ जाता है, यहां पर जो सॉकेट लगेगा वो लगेगा LGA 1150 और पिछले में आप देख सकते हैं 1155 लग रहा है। यहां पर 1150 होने की वजह से, यानी कि फोर्थ जनरेशन का जो सीपीयू है उसका साइज अलग है। तो जब सीपीयू का साइज अलग है तो ऑब्वियसली उसके सॉकेट का भी साइज अलग होगा, तो उसका मैच कराने के लिए यहां पर आपका प्रोसेसर भी चेंज होगा और मदरबोर्ड भी चेंज होगा। लेकिन रैम DDR3 सेम है, रैम स्लॉट बिल्कुल सेम है। तो यहां पर अगर आप न्यू पीसी बिल्ड कराने या फिर फोर्थ जनरेशन का ही आपका i3 है तो आप वहां पर i5 फोर्थ जनरेशन का ही सीपीयू चेंज कर पाएंगे। लेकिन अगर कोई भी दूसरा जनरेशन है तो उसका सीपीयू इसके अंदर नहीं लगेगा, वो अपग्रेड आप नहीं कर पाएंगे। यानी कि फोर्थ जनरेशन में आपको फोर्थ जनरेशन में ही रहना होगा। अगर i3 है फोर्थ जनरेशन तो i5 फोर्थ जनरेशन का ही लगेगा, i7 फोर्थ जनरेशन का ही लगेगा सीपीयू यहां पर। तो फोर्थ जनरेशन का है तो सिर्फ सीपीयू चेंज कर सकते हैं, लेकिन अगर थर्ड जनरेशन का और फोर्थ जनरेशन में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको मदरबोर्ड और सीपीयू दोनों ही चेंज करना होगा। और न्यू अगर पीसी बिल्ड करते हैं तो आपको पड़ता है यहां पर 31,050 रुपए का कंप्लीट, आज के रेट के अकॉर्डिंग पड़ रहा है। उसके बाद हम बात करते हैं i5 सिक्स्थ जनरेशन। यहां पर भी जो है आपका सीपीयू का साइज चेंज होगा, पिनों की संख्याएं चेंज होगी, तो ऑब्वियसली यहां पर मदरबोर्ड चेंज होगा ही होगा, क्योंकि वहां पर सॉकेट चेंज करना होगा। तो यहां पर जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, इस मदरबोर्ड का जो कोड है H110 है। तो आप यहां पर देख सकते हैं ये जो मदरबोर्ड है आपका चलेगा 6th जनरेशन, 7th जनरेशन और 8th जनरेशन में, बिल्कुल एक ही मदरबोर्ड लगने वाला है। तो यहां पर अगर आपका 6th जनरेशन i3 है, i3 6th जनरेशन है, तो आप यहां पर आने के बाद सब कुछ वही रहने वाला है आपका, और आप जो है उसको अपग्रेड कर पाएंगे i5 6th जनरेशन में, i5 7th जनरेशन में, i5 8th जनरेशन में, क्योंकि यहां पर मदरबोर्ड भी वही रहने वाला है और रैम यहां पर DDR4 लगेगा, आप ध्यान रखेंगे। तो यहां पर भी हमने बेसिक जो ले रखा है वो 4 GB ही ले रखा है, आप और ज्यादा बढ़ाना चाहेंगे तो बढ़ा सकते हैं। क्योंकि अगर आप i5 तक जा रहे हैं और ज्यादा अगर यहां तक पहुंच रहे हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप 4-4 GB का 2 रैम यूज करें तो ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस आपको मिलेगी। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि अगर आप जो है 6th जनरेशन में हैं तो 6th जनरेशन, 7th जनरेशन, 8th जनरेशन में, तो आपका रैम वही होगा, मदरबोर्ड वही होगा, चेंज होगा तो सिर्फ सीपीयू चेंज होगा। तो i5 अगर आप न्यू पीसी बिल्ड करा रहे हैं i5 6th जनरेशन तो आपको पड़ेगा 27,800, क्योंकि यहां पर सीपीयू का रेट 15,000 रुपए है, यहां पर अब डाउन हो गया। तो आप ये देखेंगे यहां पर जब आप लेटेस्ट जनरेशन में आ रहे हैं तो रेट डाउन हो रहा है। तो होता क्या है कि अमेजोन पर स्टॉक पड़ा हुआ पुराना है, तो चूंकि आप लोग जानते भी होंगे कि कंप्यूटर ऐसी फील्ड है जिसका प्राइस जो है दिन पर दिन जो है डाउन होता है। तो अगर पुराना स्टॉक है तो
ऑनलाइन का ये हिसाब होता है कि जिस प्राइस से आया हुआ है उसी के हिसाब से वो आगे सेल होगा, जब तक कि कोई स्पेशल ऑफर नहीं निकल रहा है तब तक। तो अगर पुराना कुछ साल पहले का स्टॉक है तो वो ऑब्वियसली महंगे आया होगा, तो वो उसी के हिसाब से वो सेल करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब नया स्टॉक आता है, नया वर्जन आता है, तो रिकमेंड के हिसाब से वो अगर बहुत ही ज्यादा क्वांटिटी में आ रहा है तो वो रेट वेरी कर जाएगा। तो हो सकता है आपको न्यू जनरेशन जो है सस्ता मिल रहा हो। तो एक बहुत ही बड़ा बेनिफिट होता है कि आप ओल्ड जनरेशन से बेहतर है कि आप न्यू जनरेशन लेंगे तो रेट में ज्यादा अंतर आपको नहीं पड़ेगा। जैसे कि आपको यही लग रहा है कि आप जो है यहां पर सेकेंड और थर्ड जनरेशन से आप देखेंगे तो आपको सस्ता पड़ेगा सिक्स्थ जनरेशन, तो हम सिक्स्थ अपग्रेड जनरेशन ही क्यों ना लें। तो यहां पर आप सीपीयू देख सकते हैं i5 सिक्स्थ जनरेशन का 15,000 पड़ रहा है, तो इसके हिसाब से 27,800 रुपए आपका सीपीयू बिल्ड हो सकता है। उसके बाद हम बात करते हैं i5 7th जनरेशन की। 7th जनरेशन में सब कुछ वही होगा, 6th जनरेशन का ही, सिर्फ हम यहां पर सीपीयू अपग्रेड कर रहे हैं। यानी कि अगर आपके पास i3 6th जनरेशन है तो उसको अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं i5 या i7 के अंदर, तो यहां पर आपको बिल्कुल कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपको सीपीयू चेंज करना है। अगर i3 है तो i5 का सिर्फ सीपीयू चेंज करना है, लेकिन ध्यान रहे आपका जो जनरेशन है वो 6th जनरेशन होना चाहिए या फिर 7th जनरेशन या फिर 8th जनरेशन होना चाहिए। तो i5 7th जनरेशन का हम अगर सीपीयू लेते हैं तो वो पड़ता है 15,800 रुपए का। आज के रेट में इसका प्राइस आ रहा है अमेजोन पर, और कंप्लीट सीपीयू अगर हम बिल्ड करते हैं तो ये पड़ता है 28,600 रुपए का। उसके बाद हम बात करते हैं i5 8th जनरेशन में। i5 8th जनरेशन ये बिल्कुल लेटेस्ट जनरेशन है। अगर आप इसमें सीपीयू बिल्ड करते हैं तो ये टोटल कॉस्ट आपकी आती है 28,350 रुपए, क्योंकि यहां पर आप देख पा रहे हैं 8th जनरेशन का जो सीपीयू है वो पड़ रहा है 15,550 रुपए का। तो इस तरीके से जो है, यानी कि अगर आपके पास i3 है 6th जनरेशन तो आप i5 8th जनरेशन का आप उसके अंदर सिर्फ सीपीयू अपग्रेड कर देंगे तो आपका कंप्लीट पीसी जो है बिल्कुल कुछ भी चेंज किए बिना आपका कंप्लीटली बन गया i5 सिर्फ सीपीयू चेंज करने से। तो इस तरीके से आप अपने पीसी को अपग्रेड कर सकते हैं। i3 से i5 के लिए आपको जो है बहुत ज्यादा चेंजिंग करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप जनरेशंस का ध्यान रखें। तो उसके बाद हम ओवरऑल बात कर लेते हैं कि हमें कौन सा बेहतर होगा i5 में लेने के लिए। तो आप यहां पर प्राइसेस देख सकते हैं। i5 में अगर आप सीपीयू बिल्ड कर रहे हैं तो सेकंड जनरेशन में आपको पड़ता है 29,650 रुपए, थर्ड जनरेशन में पड़ता है 33,850 रुपए, फोर्थ जनरेशन में पड़ता है 31,050 रुपए, सिक्स्थ जनरेशन में पड़ रहा है 27,800 रुपए, सेवेंथ जनरेशन में पड़ रहा है 28,600 रुपए और 8th जनरेशन में पड़ रहा है 28,350 रुपए। तो यहां पर अगर आप i5 पीसी बिल्ड करा रहे हैं तो बिल्कुल अपग्रेड वर्जन लेने में आपको बेनिफिट है। कभी भी आप ये ध्यान ना दें कि कोई भी दुकानदार यहां पर अक्सर चीट करता है कि आप सेकंड जनरेशन लेते हैं तो आपको ये प्राइस पड़ेगा, उससे बेहतर होगा कि आप जो है कहीं पर भी अगर सेकंड जनरेशन की आप बात करके आते हैं वहां 29,500 मान लीजिए 30,000 रुपए का, और कहीं पर भी अगर आप बात करते हैं तो ये कहता है कि सेकंड जनरेशन या थर्ड जनरेशन आपका 30,000 का पड़ रहा है, तो आप बिल्कुल लेटेस्ट 8th जनरेशन आपको 32,000 का पड़ेगा। तो आप सोचेंगे कि बिल्कुल सही बात है, ये तो काफी पुराना वर्जन 30,000 में ही है और न्यू वर्जन ये 32,000 मात्र 2,000 एक्स्ट्रा लग रहा है। लेकिन आपको समझना चाहिए कि लेटेस्ट वर्जन आपका तो सस्ता पड़ेगा। तो इसीलिए आप जो है ऑनलाइन से अगर ये सारी चीजें परचेज करते हैं तो आप किसी भी प्रकार से चीट नहीं होंगे और आपको एक्चुअल प्राइस मिलेगा। तो मैं यही कोशिश करूंगा कि आप इस टाइप की जितनी भी चीजें हैं जिसको मैंने ऑनलाइन परचेज करने के लिए बोला, जिसका लिंक दिया हुआ है मैंने, आप इसको प्रॉपर तरीके से जो है आप परचेज कर सकते हैं, ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं तो ज्यादा बेहतर होगा। तो दोस्तों ये तो रहा i5 सीपीयू बिल्ड करने के लिए। तो i5 सीपीयू इसके अंदर से, यानी हम लास्ट जनरेशन ही अगर लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर नीचे का वर्जन लेने में कोई बेनिफिट नहीं है, नीचे का वर्जन सिर्फ आप सीपीयू अपग्रेड कर सकते हैं। अगर आपका i3 है और i5 में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपकी मजबूरी है कि जनरेशन के हिसाब से आप अपग्रेड करना है। अगर i3 सेकेंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन अगर आपके पास i3 है, i5 लेना चाहते हैं तो सिर्फ आपको सीपीयू चेंज करना है, तो आपकी मजबूरी है कि आपको महंगा सीपीयू परचेज करना होगा। लेकिन अगर आप न्यू पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो बेहतर वही है कि आप जो है बिल्कुल अपग्रेडेड वर्जन आप परचेज करें। तो इसमें से आप जो है सिलेक्ट कर लें अपने हिसाब से कौन सा पीसी आपको चाहिए। उसके बाद आता है मॉनिटर। यहां पर हमने पिछली वीडियो में भी बात कर रखा है, अगर 15.6 इंच का एओसी का लेना है तो पड़ेगा 4,000 रुपए का, एलजी का लेना है 15.6 इंच तो पड़ेगा 4,600 रुपए का। एलजी का ही
18.5 इंच का लेना है मॉनिटर तो आपको पड़ेगा 5450 रुपए का, और वहीं पे LG 20 इंच का लेना है तो पड़ेगा 6150 रुपए का। और सैमसंग में अगर आ जाते हैं तो 18.5 इंच में अगर लेना है तो वो पड़ता है आपको 5400 रुपए का, और सैमसंग में ही 21.5 इंच में आते हैं तो वो पड़ेगा 7600 रुपए का। और सैमसंग में अगर आप गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं तो एक कर्व आता है जो घुमा हुआ LCD रहता है, थोड़ा सा जो गेम वगैरह खेलने के लिए बहुत ही मजा आता है, तो वो पड़ेगा आपको 23.6 इंच में 11400 रुपए का। तो इस टाइप के मॉनिटर हैं, आप वहां से पीसी सेलेक्ट कर लें और ये मॉनिटर के अंदर से जो भी मॉनिटर आपके रेंज में, आपके बजट के हिसाब से, आपके वर्क के हिसाब से जो सूट करता है उसका प्राइस उसके अंदर ऐड कर लें तो ये पीसी कंप्लीट हो गया। उसके बाद आता है यूपीएस जरूरी है बैकअप के लिए। तो यहां पर मैंने जो है 4-5 का हमने रेट दे रखा है, सभी के लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से आप अपने लोकल मार्केट से भी परचेस कर सकते हैं। ये सभी सही है, चूंकि ब्रांड वाइज जो है रेट वेरी करता है, तो इसमें आप कंफ्यूज ना हो कि जिसका प्राइस ज्यादा है तो बेहतर होगा, ये जरूरी नहीं है। तो आप ये अपने हिसाब से परचेज कर सकते हैं, ऑनलाइन परचेज करना चाहें तो ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। जैसे इंटेक्स का है 1600 रुपए, लुमिनस का है 1950 रुपए, जेब्रोनिक्स का है 1800 रुपए, आई बॉल का है 2100 रुपए, वी गार्ड का है 2300 रुपए। तो इस तरीके से जो है यानी कि 3 प्राइस आपको ऐड करना है। फर्स्ट सीपीयू का प्राइस आप इसमें ऐड कर लें, उसके बाद मॉनिटर का प्राइस आप ऐड कर लें, और उसके बाद यूपीएस का प्राइस ऐड कर लें। आपका कंप्लीट पीसी जो है, कंप्लीट कंप्यूटर आपका जो है कंप्लीट हो जाएगा, और उतने में ही आपका i5 जो है आपका बन करके कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि कंफ्यूजन आपको दूर हो गया होगा। अगर आप अपने ओल्ड पीसी को अपग्रेड करना चाहते हैं तो भी, या फिर न्यू पीसी i5 बिल्ड कराना चाहते हैं तो भी। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं, अगर कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब दूंगा। और इस वीडियो में अभी तक इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।